तो आज मैं गहरी नींद में सो रहा था और तभी नीचे से आवाज आई कि जल्दी उठ कोर बालना। उसके बाद फिर क्या था, सुबह उठते ही कोर बालने में लग गया और फिर कोर बालने के बाद मैं अपना वर्कआउट करने चला गया और फिर आधे घंटे वर्कआउट करने के बाद ये रहा मेरा बॉडी कंडीशन। तो आज फिर मम्मी बनाई थी बिरयानी, इसलिए मैंने चाय के साथ मजे लेते हुए खाए। उसके बाद अपनी भैंसों को पानी पिलाया और फिर आज हम जा रहे हैं दुकान पे बाल काटने, इसलिए मैं अपनी साइकिल लेकर चल दिया और फिर दुकान पे पहुंचा तो देखा भैया जी बाल काट रहे थे। तो बाल काटते काटते शाम हो गया, इसलिए हमने भैया जी से पैसे लिए और उसके बाद हम चल दिए घर। और घर पहुंचा तो देखा घर पे कोई नहीं था क्योंकि सभी लोग गए थे बर्थडे में और हम भी चल दिए। और मैं जैसे वहां पे पहुंचा तो देखा केक कटने वाला था और फिर जैसे केक कटा तो हम लोगों ने मिलकर गुब्बारे फोड़े। उसके बाद हमें कटोरे में केक खाने को मिला तो हमारा एक से मन नहीं भरा, इसलिए हम एक और लेके खाए। फिर हम लोगों के लिए वहां पे खाने की भी व्यवस्था थी तो हम लोगों ने बैठ के खाना खाया। एंड इस ब्लॉग को यहीं पे कर रहे हैं, तो बाय।